बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हमारी 32 इंच की एलईडी के अगर किसी चैनल की आवाज़ ख़राब हो जाए, उसमें शोर सा आने लग जाए तो उसको ठीक कैसे करना है। तो आपने सबसे पहले मेन्यू का बटन दबाना है और उसके बाद चैनल पे आ जाना है। चैनल पे आने के बाद नीचे वाले एरो से मैनुअल ट्यून पे आना है। आपने मैनुअल स्कैन लिखा हुआ यहाँ पे आ जाना है। उसके बाद नेक्स्ट एरो से आप इन ऑप्शंस पे आएंगे और नीचे साउंड सिस्टम में आपको आगे डी के लिखा हुआ है, तो डी के पे आवाज़ ठीक नहीं होती। नेक्स्ट एरो से यानी आगे करने वाले बटन से एक दफ़ा दबाया, दूसरी दफ़ा और तीसरी या चौथी दफ़ा जब बी जी ऑप्शन आ जाए तो उस पे आप देख सकते हैं कि आवाज़ हमारी ठीक हो गई है। तो आपने भी बी जी ही सिलेक्ट करना है और ओके कर देना है या एग्ज़िट कर देना है।